पंजाबी साहित्य जगत का एक सितारा, एक शानदार नाम अमृता प्रीतम। वो जितनी सुंदर थी उससे ज्यादा सुंदर थे उनके शब्द। अपनी जिद और जज्बे की बदौलत उन्होंने वो मुकाम हासिल किया जहां तक पहुंचने के लिए कई जन्म चाहिए। एक ऐसी बहुमुखी प्रतिभा जिनके बारे में बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ कहा है। वो एक ऐसी कलाकार थी जिन्होंने अपनी जिंदगी का हर पन्ना, हर दुख दर्द अपनी कलम में निचोड़ कर रख दिया। बहुत ही खूबसूरती से रोमांस और क्रांतिकारी धाराएं उनकी कलम से बहीं। उनका साहित्य पढ़कर ऐसा प्रतीत होता है कि आपको आपसे मिलवा रही हैं। तो आइए उनके 101वें जन्म दिवस के उपलक्ष्य में आप सभी को बधाई देते हुए अपनी एक कविता के द्वारा उनको श्रद्धा के सुमन अर्पित करें। कविता का उन्वान है अमृता प्रीतम, एक बेबाक औरत। अमृता, तुम अमर हो, तुम अमृत हो, तुम सबकी प्रीतम हो अपने नाम की तरह। अमृता, तुम अमर हो, तुम अमृत हो, तुम सबकी प्रीतम हो अपने नाम की तरह। तुम वृक्ष का वो जर्द पत्ता नहीं जो झड़ जाए वक्त के साथ। तुम वृक्ष का वो जर्द पत्ता नहीं जो झड़ जाए वक्त के साथ। नहीं, तुम तो युगों युगों तक जिंदा रहोगी जब तक बहता रहेगा चिनाब का दरिया। सदा लिपटी रहोगी प्रेमियों के होठों पर रांझे की बांसुरी की तरह। तुम्हारे शब्दों के जुगनू अमावस्या भरी रात में करते रहेंगे उजाले, देते रहेंगे जीने की चाह। तुम्हारी आवाज केवल तुम्हारी आवाज नहीं, तुम्हारी आवाज केवल तुम्हारी आवाज नहीं, वो तो है इंसानियत की आवाज जो वारिस शाह को भी कब्रों से जगाती रही और बोलने पर मजबूर करती रही। समाज को यह कहकर आगाह करती रही, परछाइयों को पकड़ने वालों छाती में जलती हुई आग की कोई परछाई नहीं होती। तुम्हारी स्याही की तड़प ने पैदा किए बगावत के सुर। औरतों को पिंजर से निकाल ले आई निडरता की ओर, खुले आकाश की ओर, नए दृष्टिकोण की ओर। तुम्हारे एक मुट्ठी अक्षर मुट्ठी भर नहीं थे। तुम्हारे एक मुट्ठी अक्षर मुट्ठी भर नहीं थे। तुम्हारी कलम ने उकेरा पंजाब का दर्द, हिंदुस्तान की तकसीम की तड़प। मन की मिट्टी में इश्क का बीज बो तुमने लिखी सपनों की इबारत। रसीदी टिकट, अमृत लहरें। तुम्हारा 16वां साल जिंदगी के हर साल में कहीं ना कहीं शामिल रहा। तुम्हारा
16वां साल जिंदगी के हर साल में कहीं ना कहीं शामिल रहा। अपनी कल्पनाओं की दुनिया से निकल, जिसने पनपाया मोहब्बत और दर्द के बीज को। सोई रही साहिर लुधियानवी के संग मोहब्बत की गहरी नींद में, और खींचती रही कश साहिर की सिगरेट के झूठे टुकड़ों के। जिंदगी की तलखियों को धुएं में उड़ाती रही, ख्वाब और हकीकत के इस धुएं में तुम ना जाने क्या क्या लिखती रही, ना जाने क्या क्या जीती रही। अमृता, तुम उस रूहानी इश्क का नाम हो जिसने दिल पर अपनों द्वारा दिए गए दाग को नजरअंदाज कर सजाया काले, सफेद और लाल फूलों का बगीचा। रंग बिखराए नागमणि के, अपनाया नज्म और इमेज का रिश्ता। रूह की गहराइयों से लाल धागे का रिश्ता, जो तुम्हारी पकड़ में स्वयं नहीं आया। सूरज के डूबने पर जब अंधेरा तुम्हारी छाती पर जम जाता, सूरज के डूबने पर जब अंधेरा तुम्हारी छाती पर जम जाता, उस घंघोर अंधेरे में तुम मुझे कई दफा मिली। तुम्हारी आंखों की निडरता की रोशनी मेरे अंदर भी जलाती रही विद्रोह के दीप। तुम्हारी आंखों की निडरता की रोशनी मेरे अंदर भी जलाती रही विद्रोह के दीप। अमृता, तुम हो वो बेबाक औरत जिसने लिखा स्त्री पुरुष के संबंधों की कोमलता पर, उखाड़ फेंके सभी रस्मों रिवाज के पुल, जिसके आगे फीकी थी 7 फेरों की चमक। जिसने दुनिया बेच खाई कविताओं में कुफ्र की बात की, खाली जगह से उम्र की चोली सी, मौत के हाथों जिंदगी उधार ली। तुमने जैसा चाहा वैसा जिया। अमृता, अमृता, तुम हो कलम की सिपाही जिसकी स्याही ने लिखा बहुत निर्भयता से, मगर उसकी जिंदगी की किताब का खाली रहा हर पन्ना, कोरा रहा कागज और कैनवस। जिंदगी के चिल्म से थोड़ी सी आग सुलगती रही, मगर अपने लहूलुहान पैरों से पहुंच गई वहां तक जिसके आगे कोई रास्ता नहीं होता, जिसके आगे कोई रास्ता नहीं होता। अमृता, अमृता, तुम हो वक्त की प्राप्ति, पंजाबी साहित्य की मणि, भारतीय साहित्य का गौरव, चिंतन की यात्रा करने वाली, रात के सारे तारे अपनी झोली में डालने वाली, बैरागी मन वाली एक साध्वी, जो रहती थी किताबों के बीच सदा, जिसके लिए समाज के साथ साथ बेगाना था ईश्वर भी, जो जीती थी जिंदा दिली से। जीवन की सांझ में इमरोज के कैनवस पर एक रहस्यमयी लकीर बन, जो खामोश देखती रही इमरोज को, सूरज की लौ बन घुलती रही इमरोज के रंग में, रंगों की बहां बनकर रंगती रही कैनवस को।
रंगों की बहां बनकर रंगती रही कैनवस को और कहती रही, मैं तेनू फिर मिलांगी, मैं तेनू फिर मिलांगी। अमृता, तुम्हारे जिस्म के फूल तो बह गए गंगा में। अमृता, तुम्हारे जिस्म के फूल तो बह गए गंगा में, मगर शब्दों के फूलों ने कर दिया मनुष्य की मन की गंगा को पवित्र। तुम्हारे शब्दों में सुनाई देती है सांसों की तपिश। तुम हो साहित्य वृक्ष से ना झड़ने वाला, शब्दों का वो हरितम पत्ता जो यूं ही सदा हरा भरा रहेगा और पिलाता रहेगा मोहब्बत का अमृत रस अमरता के लिए। तुम हो साहित्य वृक्ष से ना झड़ने वाला, शब्दों का वो हरितम पत्ता जो यूं ही सदा हरा भरा रहेगा और पिलाता रहेगा मोहब्बत का अमृत रस अमरता के लिए, और पिलाता रहेगा मोहब्बत का अमृत रस अमरता के लिए।